बिहार के नवादा में रवीवार को केंद्री ग्रह मंत्री अमिश्या ने एक जनसभा को संबोधित करते वे कहा कि जनता के बिच जाएंगे और महागडबंदन की सरकार को उखाड़ फिकेंगे उन्होंने कहा कि नितीश बाबू प्रधान मंत्री बनने से रहे क्योंकि देश की जनता ने तैय किया है कि तिसरी बार नरिन मोदी प्रधान मंत्री बनने वाले हैं अब नितीश बाबू को वापस न लिया जाए यही जनता का मन है उन्होंने कहा कि लोकसबा चुनाओ के बाद ये बियार सरकार अपने वजन से गिनने वाली है और कमल की सरकार बनने वाली है उन्होंने लोगों से कहा कि 40 में से 40 सीटे दीजिए दंगा करने वालों को उल्टा लटका कर सीधा कर देंगे अमिश्या ने कहा कि बियार की जनता ने तैय का लिया है कि सभी 40 लोकसबा सीटों पर मोदी जी का कमल खिलेगा अगर किसी को कोई संद्ध है कि चुनाओ परिणामों के बाद बीजेपी जेडियों को फिर से एंडिये में ले आया जाएगी तो ये इसपष्ट करना चाहता हूँ कि बीजेपी के दरवाजे उनके जेडियों के लिए हमेशा के लिए बंद हो गए हैं अमिश्या ने बीजेडियों आरजेडियों गडबंदन पर निराशा साथ तेवे कहा कि 2024 के लोकसुबा चुनाओ के बाद ये सरकार गिर जाएगी और भाशपास सरकार बनाएगी उन्होंने कहा कि जिस सरकार के पाद जंगल राज के लालू प्रसाद यादो की पार्टी है क्या वो सरकार बिहार में शांती ला सकती है निदीश कुमार सत्ता की भूक के कारण लालू प्रसाद यादो की गोद में बढ़ गए हैं हम मा गड़ बंदन सरकार को उखाड फिकेंगे नवादा की रेली में केंद्री गरह मंत्री ने कहा कि मुझे सासारम जाना था लेकिन दुर्भाग के पूर्ण स्थिति के करण वहाँ लोग मारे जा रहे हैं गोलिया चल रही है और आसुगेस के गोले छोड़े जा रहे हैं मैं अपनी अगली यात्रा के दोरान सासारम जरूर जाओंगा उन्होंने का कि मैं भगवान से प्रातना करता हूँ कि राज में जल्द से जल्द शांती बहा लो यहां राज्य सरकार से बात करने का कोई मतलब नहीं है जब मैंने राज्यपाल को फोन किया तो ललन सिंग जेडी यू अध्यक्ष नाराज हो गए अमिश्या ने का कि कांगरेस जेडीवी आरजेडी ममता डीम के राम मंदिर का विरोत करते थी एक सबब पीम मोदी ने राम मंदिर का शिलानास किया और इसका निर्मान शुरू हो गया अमिश्या की रेली के बाद जनतादल यूनाइटेट ने पलट वार किया है जेडीवी ने एक प्रेस कांफरेस में कहा कि यह विकास का फरजी वाड़ा करने वाले लोग हैं अमिश्या पिछडे वर्क पर हमला करके संगी धाचे को बरबाद कर रहे हैं बिहार को बदनाम किया जा रहा है इसी के साथ बने रहे हैं राजदर्मा टीवी के साथ धन्ने वाल